आज मैं आपको बताने वाली हूँ 3 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। क्या आपको पता है नासा कैलकुलेशन के लिए कंप्यूटर का यूज़ 1962 से कर रही है। इससे पहले वो लोग बाई हैंड कैलकुलेशन करते थे। पूरे वर्ल्ड का जो 40% लैंड है वो सिर्फ 6 कंट्री कंसिस्ट करती है। जान के हैरान हो जाओगे कि हमारी जो स्नीज है वो 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल करती है।